Hello, dear teachers. Welcome you all to the session 3 for transforming education through innovative educators. My mission is to transform the education by enhancing the teachers with the AI tools, the smart apps, which can decrease their time and will help them to increase their potential, and they will not waste time in any other activities. If the task is given to them, and earlier it was taking 2 hours, now by using the link, the app that I am sharing in this group, they will be able to complete that work in 15 to 20 minutes. तो आज का जो मैं वीडियो आप लोगों के लिए लेके आया हूं, अक्सर हमें वर्कशीट्स बनानी है, क्वेश्चन पेपर्स बनाने हैं, डॉक्यूमेंट्स बनाने हैं, बहुत सारा टाइम हमें टाइपिंग में ही लग जाता है। टाइपिंग तो टाइम लगता ही है, लेकिन टाइपिंग के बाद उस डॉक्यूमेंट्स की जो सेटिंग करनी है, लेफ्ट साइड मार्जिन, राइट साइड मार्जिन, स्पेस, एवरीथिंग, सो टीचर्स आर वेस्टिंग टू मच टाइम। और जब हमें क्वेश्चन पेपर बनाना होता है तो एक महाभारत लगती है। तो आज जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं, तो उसको यूज करके आप लोग अपना जो टाइपिंग का टाइम है वो सेव कर सकते हैं। टाइपिंग के अलावा जो सेटिंग करने में टाइम लगता है उसको भी आप बहुत रिड्यूस कर सकते हैं, बहुत हद तक। तो विदाउट वेस्टिंग टू मच टाइम, चलिए आज हम डिस्कस करते हैं एक ऐसा टाइपराइटर जो मैं आप लोगों को आज देने वाला हूं, प्रोवाइड करने वाला हूं, जो हमेशा आपके लिए रेडी रहेगा। जब भी आपको वर्कशीट तैयार करनी है, आपको कोई डॉक्यूमेंट तैयार करना है, बस आपको ऑर्डर करना है एंड इट विल बी रेडी फॉर यू। तो अपने टाइपराइटर को पाने के लिए आपको क्या करना है, अपनी विंडोज में जाना है, गूगल क्रोम में जाना है, और गूगल क्रोम में जाके आपको टाइप करना है वर्ड डॉट न्यू। तो जैसे टीचर्स आप वर्ड डॉट न्यू पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का आपके पास फॉर्मेट बन के आएगा। तो उसमें जाने के लिए आपके पास माइक्रोसॉफ्ट 365 होना चाहिए सबसे पहले। अगेन वर्ड डॉट न्यू, जस्ट अ मिनट। तो इस टाइपराइटर के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको गूगल क्रोम में जाना है, और गूगल क्रोम में जाके आपको टाइप करना है वर्ड डॉट न्यू। तो जैसे आप वर्ड डॉट न्यू पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने खुल के आएगा। जस्ट अ मिनट। टाइप करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के सामने आएगा। तो जैसे ही आप इस इंटरफेस पे आते हैं तो आप लोगों के सामने ये टूल्स लिखे रहते हैं सबके सामने, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगर तो वहां पे विजिबल है डिक्टेटर, देन इट्स वेल एंड गुड। अगर वहां पे विजिबल नहीं है तो आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे सिंपली डिक्टेटर टाइप करना है। जैसे आप डिक्टेट पे टाइप करेंगे तो आपके पास ये ऑप्शन पूछी जाएगी कि यू वांट टू यूज योर माइक्रोफोन, यस, अलाउ दिस टाइम और अलाउ ऑन विजिट, इट्स योर चॉइस। तो इट वाज ऑलरेडी ऑन, सो दैट्स व्हाई इट वाज टाइपिंग इन हिंदी। सो उसके बाद यहाँ पे आपको देख सकते हैं राइट हैंड साइड में चार ऑप्शंस बनी है, क्रॉस, क्वेश्चन मार्क, सेटिंग्स। तो आपको सेटिंग्स में जाना है। जो भी लैंग्वेज आप चूज करना चाहते हैं, इंग्लिश और हिंदी, तो मैं जैसे इंग्लिश इंडिया पे जा रहा हूँ। तो जैसे ही आप इस पे क्लिक करते हैं और सेव करते हैं तो आपके पास एक माइक्रोफोन का माइक का एक आइकॉन बना हुआ है, आपको उस पे क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं तो जो जो आप बोलेंगे वही ये टाइप करेगा इंग्लिश में। अगर आप इंग्लिश में बोलेंगे तो इंग्लिश में, अगर हिंदी में चूज करके तो करेंगे तो हिंदी में। तो लेट्स चेक। वेलकम डियर टीचर्स to my channel Science with Shekhar sir. In this channel, I have started a series of videos for transforming education through innovative teachers.
डियर टीचर्स, यू कैन सी जहां पे आप पोज लेंगे तो ये वहीं पे डॉट लगाएगा, राइट? तो अगर आप पंक्चुएशन को यहाँ से ऑफ कर देते हैं, फिर वो बिना पंक्चुएशन यूज किए ही उसको कंटिन्यू रखेगा। क्लियर? तो अगर हम पंक्चुएशन हटा के रखते हैं तो ये कुछ इस तरीके से रखेगा। इनेबल को डिसेबल कर दीजिए। नाउ सी। वेलकम डियर टीचर्स टू माय यूट्यूब चैनल साइंस विद शेखर सर। राइट? अब अगर आप हिंदी लैंग्वेज को यूज करना चाहते हैं तो आपको जाना है हिंदी में। ओके, अब इनेबल पंक्चुएशन कर दीजिए, ऑटो पंक्चुएशन पे रहेगा। तो अब हिंदी को टाइप करेंगे, हिंदी बोलेंगे तो ये हिंदी में ही लिखेगा। साइंस विद शेखर सर। जस्ट अ मिनट, द लैंग्वेज वाज हिंदी। आप सभी का स्वागत है। आप सभी का स्वागत है। आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल साइंस विद शेखर सर पर। इस चैनल पर मैं अध्यापकों के लिए काफी सारे वीडियोस लेके आऊंगा जो अध्यापकों को उनकी टीचिंग को इम्प्रूव करने में, एनहांस करने में हेल्प करेगा। So sorry, I am using English words, so that's why it's typing in Hindi. English words हैं लेकिन हिंदी में ही टाइप कर रहे हैं। तो teachers, you can do that work. You can use that way to decrease the time which you are consuming in typing. So obviously बोल के जब हम बोलेंगे तो ये जल्दी जल्दी टाइप करेगा। टाइप करने में हमें देखना भी पड़ता है। जस्ट हमें बुक से रीड करना है और ये आपके लिए एक टाइपराइटर का काम करेगा और आपके काम को बहुत हद तक रिड्यूस करेगा। Thank you so much. I hope today's video is going to help you out and all of you are going to use. If any queries, you can ask me in the WhatsApp group or through my personal number. And please share the link with the other teachers so that we can have a great number of teachers who can get the benefits by using all these ways which I am sharing to you. Thank you so much.